स्लैब कास्टिंग हो रहा है बाय यूजिंग कंक्रीट पंप। कंक्रीट पंप का यूज करके आज हम लोग स्लैब कास्टिंग कर रहे हैं। ये जो ग्रीन कलर में है ये हमारा कंक्रीट पंप है। एजेक्स के थ्रू मिक्सचर बन करके कंक्रीट बन के पंप में डला रहा है। अभी ये देखिए पंप है।